आप सभी को नमस्कार। तो आज ड्यूटी करते समय सर्वे कर रहे थे अपने गांव में कंसारा मौजे में। तो जंगल में सर्वे करना पड़ रहा था। तो अचानक से देखिए ये 2 सांप आ गया उसी जंगल से। जैसे ही खेत का सर्वे करना शुरू किए बाहर निकल के, अचानक से उसी जंगल से जो है 2 सांप निकल के आया। और दोनों सांप काफ़ी लंबा और मोटा सांप है। ये दोनों एक दूसरे से जो है चिपके हुए थे, एक दूसरे से पूरा लिपटे हुए थे। और बहुत देर तक ये लोग आपस में वहीं पे मतलब फुफकार मार रहे थे। तो जो भी सर्वे कर रहे हैं इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और जंगल में थोड़ा सा बच के जाइएगा। धन्यवाद।